तो आइए चलते हैं अनबॉक्सिंग करने मैक की लिपस्टिक का। यहाँ पे मैक की वेबसाइट पे चल रहा था बाय वन गेट वन फ्री ऑफर। तो मैंने सोचा कि चलो ट्राई करते हैं कि बाय वन गेट वन में कैसी लिपस्टिक आती है। वैसे अच्छी ही आती है लेकिन बहुत महंगी है, तो भाई डिस्काउंट में ही लेना चाहिए। मैंने पहली बार मंगवाई थी लेकिन अफसोस की रिसीव मुझे एक ही लिपस्टिक हुई। कस्टमर केयर से बात की तो उन्होंने कहा कि आपकी जो फ्री प्रोडक्ट है वो आउट ऑफ स्टॉक थी, तो थोड़े ही दिनों के बाद आपको मिल जाएगी, सो डोंट वरी। तो यहाँ पे रिलैक्स होके मैं कर रही थी अपनी जो लिपस्टिक है उसकी टेस्टिंग। तो कलर मुझे काफ़ी अच्छा लगा। ये जो शेड है ये मैर, ये ऐसा कुछ शेड था, MEHR। काफ़ी मुझे अच्छा लगा और कमेंट में बताइएगा ये लिपस्टिक आपको कैसी लगी।